ये चमत्कार कैसे हो गया ये मुझे भी नहीं पता। आज मैं ऑफिस से आया, फिर इनसे थोड़ी देर बात की, उसके बाद हाथ में दाना लेकर दिया और थोड़ी देर के बाद 5 मिनट लगा मुझे और फिर ये लोग, ऐसा लग रहा था कि ये लोग हाथ पर बैठ के आके खाएंगे और 5 मिनट में रुका, थोड़ा पेशेंस दिखाया और ये आकर खाने लगे। मैंने कुछ पैटर्न ऑब्जर्व किया है दोस्तों। अगर आपके पास भी बजीज़ हैं और आप भी नए हो मेरी तरह, मेरे पास इससे पहले कभी कोई पेट्स नहीं रहा है। बचपन में हाँ, जो स्ट्रीट डॉग होते हैं उन्हें हम लोग खाना देते थे, वो हमारे घर में आकर रह जाता था, लेकिन इससे पहले कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है मेरा। ये फर्स्ट टाइम है और 4th डे ही मेरे हाथ पर आकर इन्होंने खाना खाया। यदि ये आपको सीखना है, अगर आप जानना चाहते हो कैसे, तो कमेंट में बताओ, मैं आपको फुल वीडियो बना कर दूँगा। चलो तब तक के लिए बाय बाय, कल मिलते हैं।